आज हम देखेंगे वेंटिलेटर सेटिंग्स के बारे में। फर्स्ट इन्वेसिव वेंटिलेशन और उसमें आता है सेकंड नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन। उसमें अभी हम कुछ बेसिक पैरामीटर्स देखेंगे। फर्स्ट FiO2 लेवल। FiO2 लेवल वेरीज होता है 21% से लेके 100% तक। एज पर ABG और पेशेंट रिक्वायरमेंट हम FiO2 लेवल सेट करते हैं। नंबर 2 टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम 5 to 8 लीटर पर केजी के हिसाब से पर एज पर बॉडी वेट कैलकुलेट होता है। नंबर 3 रेस्पिरेटरी रेट। रेस्पिरेटरी रेट वेरीज होता है फ्रॉम 12 to 16 ब्रेथ्स पर मिनट। एज पर पेशेंट्स रिक्वायरमेंट और कंडीशन हम रेस्पिरेटरी रेट सेट कर सकते हैं। नंबर 4 पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। नॉर्मल पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी पीप एक्सप्रेशन के ड्यूरिंग लंग्स को कोलैप्स होने से बचाता है। नॉर्मल पीप लेवल 5 to 6 होता है। सेकेंड SIMV सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। इसमें जब पेशेंट टारगेटेड वॉल्यूम टाइडल वॉल्यूम और रेस्पिरेटरी रेट जनरेट नहीं करता है तो मशीन सिंक्रोनाइज करता है। जैसे कि पेशेंट ने 16 ब्रीथ्स पर मिनट लिए हैं और अपने को टारगेटेड 18 देने हैं तो बाकी के जो दो ब्रीथ है वो वेंटिलेटर प्रोवाइड करेगा। नंबर 3 प्रेशर सपोर्ट। इसमें पेशेंट खुद सांस लेता है। मशीन ओनली प्रीसेट प्रेशर वैल्यू को सपोर्ट करता है।